दोस्तो हसी हमारे चहरी की सबसे खुपसर चीज है जिस पर लोग विदा हो जाते हैं लेकिन कई बार दातों के पीलेपन होने की वज़ा से हमें शर्मिंद्गी उठानी पड़ती है दातों पर पीलेपन जमा होने की कारण हम खुलकर नहीं हस पाते मूँ बंदगर के या फिर मूँ पर हाथ रखके हसते हैं ताकि शर्मिंद्गी महसूस ना हो इस पीलेपन के पीछे कई कारण है जैसे कि चाए, कॉफी और तमाकुआ ज़्यादा सेवन करना यदि आप भी इस समस्य से जूच रहें तो आप यह घरवल्य नुष्ट के अपना कर अपने दातों के पीलपन से चुटकारा पा सकते हैं नारेल का तेल का उपयोग अभी तक सिर्फ बालों के लिए किया जाता था, अब दातों के लिए भी कर सकते हैं एक चमश नारेल के तिल लेकर दातों पर अच्छे से लगाएं और कुछ समय तक ब्रस से दातों को अच्छे से रगड़ें कुछ समय तक ऐसा करने से आपके दातों का पीलपन पूरी तरह से गायब हो जाएगा दातों का पीलापन चुड़वाने में नीमबू सबसे मददगार है इसके लिए नीमबू के रस में नमक मिला कर दातों पर लगाएं थोड़ा सा ब्रश करें और फिर कुल्ला कर लें इसका उपयोग दो हफते तक लगातार करें थोड़े दिन में आपको इसका रिजल्ट मिलने लगेगा बेकिंग सोड़ा दातों से पीलापन हटाने के लिए राम बान माना जाता है इसके लिए आप टूट पेस्ट में बेकिंग सोड़ा मिला कर ब्रश करें इसके साथ ही आप बेकिंग सोडा को पानी में डाल कर गोल बना लें और कुल्ला करें 15 दिन में इसे एक बार करें धीरे धीरे आपको परणाम मिलना शुरू हो जाए